अस्सलामुअलैकुम। साजिद अली होम रेमडीज़ चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखें ताकि आपकी मुकम्मल रहनुमाई हो सके। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरी वीडियो को दोस्तों को, रिश्तेदारों को, अजीज़ों को शेयर किया करें ताकि किसी का फ़ायदा हो सके। मेरा मिशन है इंसानियत की बेलौस खिदमत करना। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्टार्ट से अंत तक लाजमी देखा करें ताकि कोई नुस्खा बनाने में कमी बेशी ना रहे। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, केरा दूर करने का बेहतरीन नुस्खा आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। उसके लिए सबसे पहले आपने जो नुस्खा है वो बनाने का तरीक़ाकार बड़ी अच्छी तरह से समझना है। ये आपको नज़र आ रहा है एक पैकेट जुशांदे का। ये बहुत अच्छा जुशांदा है। इसमें कुदरती अज्जा बहुत ज़्यादा होते हैं जो कि आप करशी वगैरह जो दूसरों को इस्तेमाल करते हैं उसमें पता नहीं कितने अज्जा डाले हुए हैं, कितने नहीं डाले हुए। तो मैं अपने दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों की खिदमत में ये वीडियो पेश करने का मेरा मकसद ये है कि आप जहाँ पे वो 4 या 5 या जितने मैक्सिमम 8-10 पैकेट आप इस्तेमाल करते हैं तब जाके आपको आराम आता है नज़ला ज़ुकाम का, और फिर भी उसका दायमी इलाज नहीं हो सकता। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो नज़ला ज़ुकाम, पुरानी खांसी, केरा, इसको दूर करने के मुतल्लिक है। ये पैकेट आपको पंसार से मिल जाएगा। आप पंसार स्टोर पर जाएं। आप इसमें अपनी मर्ज़ी के इंग्रेडिएंट्स शामिल करवा सकते हैं। उसमें आपने दुकान पे जाके कहना है कि हमें खुला जुशांदा दें। उन्होंने ऐसे पैकेट बना के रखे होते हैं, उसमें पंसार ने अपनी मर्ज़ी की चीज़ें डाली होती हैं। अगर आपको इल्म होगा तो तब ही आप अपनी मर्ज़ी की चीज़ें उसमें डलवा सकेंगे। लेकिन उन्होंने कोशिश की होती है कि मैक्सिमम चीज़ें जो हैं वो पंसार उस पैकेट में बंद कर देते हैं। ये मुझे बहुत अच्छा पैकेट लगा। इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें उन्होंने डाली हुई हैं। आपने करना क्या है, इस पैकेट में आपको मुनक्का, अंजीर, अनाब, सौंफ, तुलसी के पत्ते भी होते हैं, बाज़ औक़ात लोग इस्तेमाल कर लेते हैं। उसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो कि आपको मैं दिखाता हूँ। जब मैं पैकेट को खोलता हूँ, आपने इसको पैकेट को खोल लेना है। उसको आपने चेक करना है, साफ़ कर लेना है कि कोई उसमें कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि जो मुज़र सेहत हो। अगर हो तो आपने उसको निकाल लेना है। ये पैकेट अब मैंने खोल दिया है। इसमें ये इमलीठी है। ये इमलीठी बहुत ही बेहतरीन खांसी का नुस्खा है, उसमें इस्तेमाल होती है। ये देखें, इसकी रंगत ऐसी होगी, ये ऐसी लकड़ी से होती है। आपने इसको कूट कर ब्रेक कर लेना है। ये इसके 2-3 पीस कर लें, वो आप इसमें इस्तेमाल करें। ये देखें, ये माशाल्लाह बहुत अच्छी कुदरती अज्जा है। ये मुनक्का है, अनाब है। इसमें गुलाब के फूल भी डाले जाते हैं, सौंफ डाले जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा माशाल्लाह इसमें कि 8-10 जो चीज़ें होती हैं वो इसमें डाली जाती हैं सौंफ में। ये देख रहे हैं आप, एंड पे आगे इसमें ये रह जाता है। आपने इसको करना क्या है, इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। आपने 2 किलो पानी लेना है। एक पैकेट 2 किलो पानी में आपने डाल लेना है। पैकेट डाल के आपने उसको रात को भिगो कर रख देना है। सुबह उठ के आपने इसको धीमी आंच पे पकाना है। ये खुला जुशांदा है। आप में इसको 2 किलो पानी को उबालना है। जब आप देखें कि 1 ही किलो रह जाए तब आपने उसको नीचे उतार लेना है। ठंडा करके उसमें हस्बे ज़ायक़ा चीनी डालें और उसको दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपका नज़ला ज़ुकाम जो है ना वो ठीक हो जाएगा। आपको इसमें एक या 2 दिन लग सकते हैं,
लेकिन रिक्वेस्ट ये है कि आप इसको हफ्ते में 2 या 3 दिन जो है ना वो लाजमी पिया करें, दिन में 2 से 3 दफ़ा इस्तेमाल करें। अगर किसी को दायमी नज़ला ज़ुकाम, काली खांसी या ऐसा कोई है मसला, बीमारी है, तो आप इसको रोज़ाना 2 टाइम इस्तेमाल करें। ये बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है, पंसार से आपको ये मिल जाएगा। आप इसका शरबत भी पका कर रख सकते हैं। उसके लिए आपको ये 3 या 4 पैकेट ले हैं, आप उसमें 5 किलो पानी डालें, उसका शरबत पका लें, घर पे तैयार करके रख लें। आप जब भी आपको नज़ला ज़ुकाम हो, अगर ना भी हो, मसलन के विंटर का मौसम आने वाला है, तो उसमें आप नवंबर से स्टार्ट कर दें। दिन में आप 1 मरतबा भी इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह आपको जो भी दायमी काली खांसी का है, नज़ला ज़ुकाम, केरे का मसला है, वो इंशाल्लाह दूर हो जाएगा। ये आप चीज़ें देख लें। आपने इसको पूरे पैकेट को साफ़ कर लेना है, इसमें कोई चीज़ रेत वगैरह जैसी चीज़ को ना रह जाए, कोई अज्जा मिस हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। अगर किसी को सांस का मसला हो तो आप उसमें हिंजीर भी डलवा लें, वो बहुत फ़ायदेमंद है। आप से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखा करें। वीडियो को दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करें ताकि किसी का फीस बिल्लाह भला हो सके, फ़ायदा हो सके। अगर आप शरबत पका कर रख लेते हैं तो वो आप उसको चाय में गर्म पानी में डालकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको दूसरी चीज़ों में जाने का कोई आपको फ़ायदा होता है तो साथ उसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, लेकिन इसका अल्हम्दुलिल्लाह कुदरती अज़्ज़ा का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। आपने ये खुला जोशांदा लेना है, आपने उसको उबालना है, 1 रात भिगो कर रखना है, सुबह उठ कर उसको उबालना है 3 से 4 घंटे। जब मतलब आपने 3 किलो पानी डाला है या 2 किलो डाला है, जब उसका हाफ़ रह जाए उसको उतार लेना है। उसको नीम गर्म हो, उसमें हस्बे ज़ायक़ा चीनी डालें और वो दिन में 3 से 4 मरतबा आप इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपका जो दायमी नज़ला ज़ुकाम, खांसी, केरा वगैरह होगा वो इंशाल्लाह बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, मेरी वीडियो को आगे दोस्तों, रिश्तेदारों में, अज़ीज़ों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।